जी बताइए क्या हुआ था? हम लोग यहाँ पे खड़े थे, यहाँ पे लिफ्ट से ऊपर आए थे तो देखा एक गाड़ी अंदर गई हुई थी। तो हम लोग इधर जब साइड में गए तो वो सियारा गाड़ी थी व्हाइट कलर की, वो डायरेक्ट आया गेट तोड़ते हुए यहाँ से सीधा भाग गया उधर करके उस साइड से। तो हल्ला वल्ला मचा क्या? अल्लाह नहीं, हम रिक्शे वाले सारे खड़े थे यहाँ पे, रिक्शे वाले सारे यहाँ पे खड़े थे। आप क्या बोले? सब लोग आ गए सर, जैसे ही आवाज हुई सब लोग इधर रिक्शे वाले सारे आ गए। क्या किस तरह की आवाज हुई? मतलब ये गेट तोड़ के गया तो आवाज आने की आवाज आई थी। गेट टूटने की तो हम लोग गेट तोड़ने जैसे आवाज आई तो हम लोग देखा कि आवाज कहाँ से आया, देखा तो गाड़ी अंदर घुसी हुई है। फिर हम गाड़ी को देखने लगे, गाड़ी देखने लगा, फिर वो दोबारा वापस रिटर्न आई गाड़ी, फिर तोड़ा गेट को, फिर जाके जैसे भाग गया था।